वेलकम टू यूट्यूब चैनल टीम मैसिंग वेस्टेज फैमिली। दोस्तों, यह वीडियो आपके बिजनेस में आपके पर्सनालिटी डेवलपमेंट करने में काफ़ी हद तक मदद करेगा दोस्तों। तो इस वीडियो के आप भरपूर लाभ उठाइए दोस्तों, ये चैनल का भरपूर लाभ उठाइए दोस्तों। ये चैनल आप ही के लिए है दोस्तों। इसका हर एक वीडियो आपको सफलता के शिखर तक लेके जाएगा दोस्तों। जो आप अपने अधूरे सपने हैं, इन सारे सपनों को पूरा करने के लिए, साकार करने के लिए ही ये चैनल है दोस्तों। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, और अधिक जानकारी को चाहिए तो आप हमें भी संपर्क कर सकते हैं दोस्तों। अपने परिवार में खुशियाँ लेकर आइए दोस्तों। ओके, चलो, विश यू वेल्थ। That degrowth over there, जो स्टार बना हुआ, there are some gold directors, they are not going the up, they are not increasing the checks, they are in same levels only. Why they are hacking there? So yem problem unda akada vallaki, just we can find out on the next way. Next one is a self confidence. How many people you have self confidence? Kaise kaan apna confidence, right? See, someone will say Teju will do, just I'm saying Teju will do any work, but it is not a Teju confidence, it's my confidence, because of I know the Teju mentality, what is the Teju ethics, Teju dareness, everyone I know, that's why I'm saying too frankly Teju will do anything, right? But Teju, they can't say I will do anything. He will feel little fear because of, yaar, I don't have much experience, how can I express I will do anything? No, it's impossible. This is a differentiation about the self confidence, right? Next one is a learning. Jo vestige pe aap jo padh raha hai, that is a part of learning. Somebody was taking very easy because of training ki pilcharu vachamu kurchunamu velipoyamu, it's gone. Whatever we are explaining as a second, it's gone immediately, right? Some people, they are very interested to learn. Jo seekhenge tab kamayenge, jo seekha nahi hai kamana bhi mushkil hota hai. Point. So next one is a personal grooming. This is a very important role in your profession. Personal grooming. Next one is a teamwork. What is the meaning of teamwork? I'm seeing lots of teams, not even Hyderabad, I'm going Karnataka, Tamil Nadu, Kerala, total everywhere I'm seeing the, this is only the problem, teamwork. Because of, what is the meaning of teamwork? You are in Vestige family, right? Yes. Leader was different, but plan should be the same. Yes. Income should be the same. Yes. Vestige should be the same. वेस्टिज पे कोई अलग कैटेगरी नहीं है कि ये पर्सन को अलग देखेंगे, ये पर्सन को अलग देखेंगे. इज इट करेक्ट? पवन मालिया सर, महेश टेकला, इवन सिद्धार्थ सर, इवन जय मंजुनाथ, शंकर सर, वट एवर, ये सब लोगों का एक ही माइंडसेट होता है, एक ही मेंटालिटी होता है. कंपनी से जो मिल रहा है शुड बी द सेम कैटेगरी. ऐसे ही कि पवन मालिया इज वेरी हायर, तो इसको थोड़ा हाईली रेस्पेक्टेबल देंगे. जो मंजुनाथ इज लिटिल बिट कम है, पवन मालिया से इसको थोड़ा रेस्पेक्ट कम देंगे. दिस इज नॉट एट लाइक दैट. टीम वर्क मीन्स जो आपका टीम को आप हेल्प करने का नहीं है, जो अलग टीम भी होता है, प्लीज हेल्प देम. क्योंकि सम टीम्स दे आर वेरी एजुकेटेड पर्सन इज देयर, इन सम टीम्स दे डोंट नो हाउ कैन एक्सप्लेन. सो ऐसे बात हो जाएगी, मैं क्यों हेल्प करना है? उसको हेल्प करेंगे तो मुझे इनकम नहीं मिलने वाला है. यार, इनकम तो मिलने वाला नहीं है, बट वी आर इन वेस्टेज फैमिली. जो आप ग्रो कर रहा है, सेम माइंड ऑफ मेंटालिटी, उसको भी ग्रो करने दो. दे विल ओनली कम ऑन योर ट्रैक. जो हेल्प लिया, डेफिनेटली आपको कोई एक टाइम पे वो हेल्प कंपलसरी रिफंड मिल जाएगी, राइट? नेक्स्ट वन इज ए मेंटेन द टीम. कंसिस्टेंसी आपका कैसे चल रहा है? बाली सर ने रखा है, इट्स वेरी गुड कॉन्सेप्ट, राइट? इवन वेरी फास्टली ग्रो हो जाएंगे विद इन 5 मंथ्स. कंसिस्टेंसी ऑफर को हमें मेंटेन करेंगे, डेफिनेटली वी आर इन द क्राउन डायरेक्टर. विद इन 6 मंथ्स ज्वाइन करो 6 मेंबर्स को, 2500 परचेस कर लो.
same 6 members, they will divide the one person 6 members, they're growing the team. But इधर और एक problem क्या हो रहा है, जो team को बनाया मैंने, just I'm taking 6 people, right? ये 6 people मुझे कोई business नहीं दे रहा है. What I'm thinking? Waste team है, और किसी के लेंगे. Is it happening? No? ఇలానే అవుతుందా? ఒక టీమ్ ని ఫామ్ చేసాము, ఆ టీమ్ నుంచి బిజినెస్ రావట్లేదు. వి ఆర్ లివింగ్ ద టీమ్ యార్, వాళ్ళు పని చేయట్లేదు, వదిలేసేయండి, వాళ్ళతో టైం వేస్ట్ ఎందుకు చేసుకోవాలి మనం, ఇంకొక టీమ్ ని బిల్డ్ చేద్దాం. ఒక 3 మంత్స్, 4 మంత్స్, 5 మంత్స్ బిజినెస్ రావట్లేదు. బిజినెస్ ఎందుకని రావడం లేదు? వి ఆర్ లివింగ్, సమ్ పర్సన్స్ దే ఆర్ లివింగ్ లైక్ దట్, మెయింటైన్ చేయట్లేదు టీమ్ ని. బట్ వి నీడ్ టు మెయింటైన్ ద టీమ్. నెక్స్ట్ వన్ ఇస్ బిజినెస్ స్కిల్స్. ఒక్కొక్క దగ్గర ఒక్కొక్క టైప్స్ ఆఫ్ స్కిల్స్ ఉంటాయి, అందరికి ఒకే స్కిల్ ఉండదు, కరెక్టా? సూపర్ మార్కెట్స్ లో ఆపిల్స్ ఈ రోజు చూస్తే రేపటికి అలానే ఉంటాయి, కానీ ఫుట్ పాత్ మీద సేల్ చేసుకునే చెప్పడానికి అవ్వదు. క్రౌడ్ డైరెక్టర్ కాకుండా డైరెక్ట్ యూనివర్సల్ క్రౌడ్ డైరెక్టర్ అవ్వచ్చేమో. బికాస్ ఆఫ్ యువర్ గోల్ ఐ వాంట్ దట్ మచ్ ఆఫ్ స్ట్రాంగ్. మీరు ఎంత స్ట్రాంగ్ గా మీరు గోల్ ని మీరు ఫిక్స్ చేసుకుంటారో అంత ఈజీగా మీరు రీచ్ అయిపోతారు. వెర్ ఎవర్ యు ఆర్ సీయింగ్ ద వాల్స్, స్టిక్ ఇట్ ఓవర్ దర్ యువర్ గోల్. ఎక్కడ తిరిగినా మీ గోల్ మీకు అన్ని కనిపించాలి. కిచెన్ లోకి వెళ్ళి వంట చేయడానికి వెళ్తారా, పుట్ ఇట్ ఆన్ వన్ స్టిక్కర్. రెడీ అవ్వడానికి మిర్రర్ దగ్గరికి వెళ్తారా, పుట్ ఇట్ ఆన్ స్టిక్కర్ ఓవర్ దర్. వి ఆర్ హ్యావింగ్ ఫుడ్ ఆన్ ద డైనింగ్ టేబుల్, పుట్ ఇట్ ఆన్ ద డైనింగ్ టేబుల్, బికాస్ ఆఫ్ వి డోంట్ ఫర్గెట్ దట్. అది మాకు రిమెంబర్ అవుతూనే ఉండాలి ఈచ్ అండ్ ఎవ్రీ సెకండ్, రైట్? అప్పుడు మీరు అనుకున్న గోల్ ని మీరు ఈజీగా ఫాలో చేస్తారు. నెక్స్ట్ వన్ ఈజ్ ఏ ఫ్యూచర్ ప్లాన్స్. అందరికి ఫ్యూచర్ ప్లాన్ ఉందా? మీ ఫ్యూచర్ ప్లాన్స్ ఎలా ఉంటాయి? ఒక మంచి ఇల్లు, మంచి కారు, నా ఫార్చునర్, నా బీఎండబ్ల్యూ, ఐ డోంట్ నో, ఆడి, వాట్ ఎవర్, ఓకే? అండ్ హ్యూజ్ ఆఫ్ ఇన్కమ్, కరెక్ట్? ఈ చేతితో ఇలా తీసుకుంటే ఈ చేతి ఇలా ఖర్చు పెట్టేలా ఉండాలి. అంతే తప్ప లక్ష వచ్చింది అంటే లక్షలో 10 కేటగిరీస్ వెళ్ళిపోతాయి. ఎడ్యుకేషన్ డిపార్ట్మెంట్, పర్సనల్ హోమ్ డిపార్ట్మెంట్, హెల్త్ డిపార్ట్మెంట్, చిల్డ్రన్ డిపార్ట్మెంట్, వాట్ ఎవర్ పోయింది. 1 లక్షలో ఎంత సంపాదించాము, ఎంత సేవింగ్ వెళ్ళింది, వీ డోంట్ నో, బికాస్ ఆఫ్ లివింగ్ కాస్ట్ ఈస్ వెరీ హయ్యర్ కేటగిరీ, రైట్? నెక్స్ట్ వన్ ఈజ్ ఎ సక్సెస్ యువర్ లైఫ్. వాట్ ఈస్ ద నంబర్ ఆఫ్ సక్సెస్ యువర్ లైఫ్? ఎన్నో నంబర్లో ఉన్నారు, లాస్ట్, కరెక్ట్? ఈ లాస్ట్ కు రావాలంటే ఈ 9 ని ఫాలో చేసే వాళ్ళు ఎంతమంది ఉన్నారు? హౌ మెనీ మెంబర్స్ వాస్ ఫాలోయింగ్ దట్ 9? ఒక్క నెల చెక్ డౌన్ అయింది అని అంటే విఆర్ కమింగ్ ఓవర్ ఆల్ డౌన్. క్యా హో గ్యా మేరా చెక్ ని 1.5 లాక్ ఆనా థా, బట్ ఇట్స్ కేమ్ 80,000. ఐ డోంట్ నో, విఆర్ లాసింగ్ ఓవర్ దర్. జో 1 మహీనే అక్కా 1.5 లాక్ చెక్ పే 80,000 ఆపో హాత్ పే మిలా, సోచో కి మే కహా గల్తీ కియా హై. ఏసే మత్ సోచో కి మేరా ఏసే సా అమౌంట్ కహా చలా గయా, తో మే ముజే క్యూ నహీ మిలా మేరా అమౌంట్ మే. వి కెనాట్ థింక్ లైక్ దట్. థింక్ మే కహా రాంగ్ కియా యార్, సంథింగ్ ఇస్ గోయింగ్ రాంగ్ ఓవర్ దర్. దిస్ మంత్ ఐ విల్ కాన్సన్ట్రేట్, క్యూ నహీ మిలేగి ముజే. Is it correct? Yes. So, high impact leadership, right? Grow by creating a culture of trust and accountability. First of all, ek grow hone ke liye kya create karna hai? Creating a culture of trust and accountability. Jo Mr. of Milan ko sell karna chahiye, but hona ki first of all trust kaise build karenge? जो ट्रस्ट बिल्ड करेंगे ऑटोमेटिकली मिस्टर ऑफ मिलान मूव हो जाने वाला है, करेक्ट? जो ट्रस्ट ने हमें नहीं दिया पर्सन्स को, नेवर देखना ट्रस्ट द प्रोडक्ट्स. पॉइंट? यस. नेक्स्ट वन इज अ बिल्ड पावरफुल टीम दैट गोस द एक्स्ट्रा माइल. जो टीम को बनाया प्लीज उसको बीच पे मत छोड़ दो. वॉट एवर द प्रॉब्लम्स वॉज गेटिंग प्लीज एनकरेज देम. उसको मोटिवेशन का दे दो, मोटिवेशन स्पीच करो ना, उसको थोड़ा एनकरेज करो, क्योंकि हर एक माइंडसेट एक ही नहीं होता है, करेक्ट?
सम पर्सन्स दे विल कैच इमीडिएटली, जो एक ट्रेनिंग, एक बंदा एक ट्रेनिंग अटेंड किया तो उसको सब पता चल जाएगा कि क्या है वेस्टिज. सम पर्सन्स दे विल अटेंड लॉट्स ऑफ ट्रेनिंग्स, जो 10 ट्रेनिंग्स, 12 ट्रेनिंग्स, 13 ट्रेनिंग्स, बट उसको समझ में नहीं आ रहा है. देन यू कैन एक्सप्लेन देम कि उसका लैंग्वेज क्या है, क्या तरीका से हम एक्सप्लेन कर सकते हैं. इज इट पॉइंट वेरी इजीली वो लोगों को समझाना पड़ेगा. बट ऐसा है कि मैं प्रोफेशन हूँ, ये आम द प्रोफेशन, बट व्हाट काइंड ऑफ लैंग्वेज आई एम यूजिंग हियर, बिकॉज ऑफ मुझे पर्सन्स को समझाना चाहिए, प्रोडक्ट के बारे में एक्सप्लेन करना चाहिए, दैट्स इट. बट आई वॉन्ट शो माई प्रिफरेंसेस. नेक्स्ट वन इज लर्न द आर्ट ऑफ प्रॉब्लम सॉल्विंग, डिसीजन मेकिंग. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट वन. जो प्रॉब्लम आया तो डर जाएंगे, जो फेयरनेस क्रीम दिया, जो बीबी क्रीम ने दिया कस्टमर को, जो प्रॉब्लम आया तो दे आर एक्सप्लेनिंग द प्रॉब्लम, वी आर गेटिंग द टेंस इन आवर फेस. उसको आराम से दिखा देंगे, जब क्या टेंशन है यार, आराम से एक पिक्चर. व्हाट इज अ पर्सन, क्लैरिटी कहाँ है पता है ना. మన ఫేస్ లో ఎప్పటికే కానీ కాన్ఫిడెన్స్ కనిపించాలే తప్ప భయం కనిపించకూడదు. ఎక్కడ భయం స్టార్ట్ అవుతుందో యు ఆర్ లూజర్ ఓవర్ దట్. అయిపోయింది, ఇంకా టోటలీ కొలాప్స్, ఇంక ఏది కూడా క్రియేట్ చేయలేం అంతే కదా. ఈవెన్ మనమైనా అంతే, విఆర్ ఆల్సో షుడ్ బి ద సేమ్. జో ఏ నెగిటివ్ మనకు పతా చేల్ గయి తో నెక్స్ట్ టైం హమే వో పర్సన్ కో రెఫర్ నహీ కర్ సకతే, బికాజ్ ఆఫ్ దే విల్ థింక్ లైక్ దట్ ఓన్లీ నెగిటివ్. उसके पास क्यों जाना है. होल्ड द पर्सन ओनली, जो उसका नेगेटिव है उसको ही होल्ड करो, क्योंकि आपको बहुत सारा आंसर्स मिलने वाला है वो पर्सन से. जो आपको लूज कर दिया उधर, क्वेश्चन करने वाला कोई नहीं है तो बिल्ड नहीं कर सकते टीम. यस, गॉट इट. नेक्स्ट, टर्न सेटबैक इनटू कमबैक. जो एक टीम बनाया तो अगेन वी आर डूइंग द सेटिंग बैक, बैक टू बैक, बैक टू बैक, बैक टू बैक. एक ही जगह पे खड़ी होना नहीं चाहिए, राइट. जो आई एम इन द ग्राउंड डायरेक्टर, मैं कोई ट्रेनिंग नहीं देने वाली हूँ. आई एम इन द यूनिवर्सल डायरेक्टर, मुझे कोई वर्क करने का जरूरत नहीं है. वट एवर, बट वी कैन कम बैक ऑन द सेम प्लेस. नेक्स्ट वन इज अपॉन कम्प्लेक्शन पार्टिसिपेंट शैल वॉक अवे विद इन 31 डेज एक्शन प्लान इन ऑर्डर लीड सक्सेसफुली. जो एक टीम को स्टार्ट किया हमें, 31 डेज उसको वॉच आउट करो. कोई भी उसके ऊपर ना प्लीज फोकस ऑन 31 डेज. आराम से उसका प्रॉब्लम क्या है आपको पता चल जाएगा. कॉल डेली 2-3 टाइम्स, कहाँ पे हो, क्या कर रहे हो, व्हाट इज योर प्रॉब्लम. जो प्रॉब्लम है आपको, यस आई विल हेल्प यू. ऐसे करो 31 डेज को, ऑटोमेटिकली द टीम विल ग्रो. जो हमें करेंगे, ज्वाइन करवा दिया कंसिस्टेंटली ऑफर पे, जो वो लोग ने परचेज किया तो छोड़ देंगे. इट्स नॉट लाइक दैट. उसको होल्ड करो, उसे बिल्ड करो. ना कॉफी को बुलाओ, ना चाय को बुलाओ, ना पानी पूरी, एनीवन. उसी से एक अच्छा सा क्रिएटिविटी कंडक्ट करेंगे, ऑटोमेटिकली हमारा काम लीड सक्सेसफुली हो जाएंगे, राइट. नेक्स्ट वन इज कम्युनिकेट इफेक्टिवली. जो आप लोग कम्युनिकेट कर रहा है उसको इफेक्टिव से करो. ऐसे होने की मिसअप नहीं होना चाहिए. जो टाइम आपने कॉल किया, यार आई एम गिविंग ए ट्रेनिंग फॉर 10 o'clock, करेक्ट. आया कितना बजे, नो प्रॉब्लम, 10 o'clock चलेंगे ना, 12 o'clock चलेंगे, वेट करने वाला है. व्हाई यू आर डूइंग द बिग मिस्टेक ओवर देयर, करेक्ट. फर्स्ट वन इज ए टाइमिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. Even Deepak sir, even Bali sir, any these persons will maintaining the punctuality of the time. जो 5 minutes भी वो लोग late नहीं करने वाला है. Even we are in training periods and Delhi, we will only go for the late around 5-10 minutes. But they will reach before 10 minutes. We will ask, sir, क्यों इतना जल्दी आ गई आपने? मेरा training है, मेरा punctuality है, मैं वो destroy नहीं कर सकती हूँ, right? जो आप एग्जैक्टली टाइम मेंटेन करेंगे, ऑटोमेटिकली आपका टीम भी वही फॉलो करने वाला है. जो हमें मेंटेन नहीं किया, व्हाट दे विल फील. मेरा अपलाइन तो 10 o'clock बताया कि 11 o'clock आया. जो मैं क्यों जल्दी जाना है,
होता है ना। नेक्स्ट वन इज द मैनेज प्रोफेशनली, जो आप मेंटेन कर रहा है आपको टीम को, प्लीज उसको समझाओ कि प्रोफेशनल वे पे ही आप कोई काम कर रहे, बिना प्रोफेशनल काम कर रहा है उसको बिठा दो, अगेन उसको एक्सप्लेन कर दो, ना वन टाइम ना टेन टाइम ना ट्वेंटी टाइम, बट वो प्रोफेशनली काम करना चाहिए। नेक्स्ट वन इज अ बेस्ड ऑन वैल्यूज एंड एथिक्स, जो आपका वैल्यूज होता है, जो आपका एथिक्स होता है, प्रूव करो उसको, जैसे कि अंदर एक चल रहा है मुंह पे एक दिख रहा है, दैट इज नॉट द एथिक्स, दैट इज नॉट द वैल्यूज, वो तो सही बात नहीं होता है, जो इधर हमें खुश हो जाएंगी वो इधर कंपल्सरी दिखने वाला है, राइट। दिस इज द प्रिंसिपल्स ऑफ सेलिंग आर कॉमन टू ऑल इंडस्ट्रीज। समबडी विल से, मैम ये मुझे समझ पे नहीं आ रहा है, ये कैसे करेंगे, मैम ये तो मुझे अंडरस्टैंडिंग ही करने को नहीं हो रहा है, हाउ कैन आई डू द बिजनेस, यार टेल टू देम टू फ्रैंकली, प्रिंसिपल्स ऑफ सेलिंग आर कॉमन टू ऑल इंडस्ट्रीज। जो सेलिंग प्रोडक्ट होता है, मार्केटिंग, नेटवर्क मार्केटिंग, हर एक कंपनी का प्रिंसिपल एक ही होता है, बट वी आर एक्सप्लेनेशन शुड बी द डिफरेंट, करेक्ट। जो मलाई कोफ्ता बनाने वाला है घर में, वन वन पर्सन दे विल डू वन वन काइंड ऑफ वे, ऐसे बात है कि फाइव स्टार पे मैंने मलाई कोफ्ता खाया तो वही मुझे घर पे चाहिए, हाउ कैन इट पॉसिबल, दैट द चेफ्स वी आर द नॉर्मली पर्सन, वी डोंट नो कि कौन सा रेसिपी ने उसने बनाया, बट मलाई कोफ्ता तो हमें खा रहा है घर पे, एनफ नो, यस, जो खाना चाहिए मलाई कोफ्ता, वी आर हैविंग दैट्स इट, बट जो इंग्रेडिएंट्स होता है दैट इज अ डिफरेंट काइंड ऑफ मेंटालिटीज। जो एक पर्सन, एक बंदा सोचेगा कि मैं काजू ज्यादा डालेंगे अच्छा टेस्ट मिलने वाला है, सम पर्सन विल थिंक आई विल पुट इट ऑन ग्राउंड नट, आई वांट डिफरेंट काइंड ऑफ टेस्ट, सम पर्सन विल थिंक आई विल डू समथिंग, मिक्स इट ऑन ग्राउंड नट, मिक्स इट ऑन कोकोनट, सी डिफरेंशिएशन इज अलग होता है, बट सेलिंग शुड बी द सेम, कॉन्सेप्ट शुड बी द सेम, राइट। नेक्स्ट वन, we will be have the opportunities to customize learning to our product and industry. जो एक बंदा ने join किया, please उसको पहला हमारा product क्या है, office को लेकर आओ ना DLCP के लेकर जाओ, उसको सारा product के बारे में explanation दीजिए, क्या क्या products है हमारा company में, ऐसे होता है कि उसको आपने कुछ भी बताया ही नहीं है, वो बंदा कोई other person को join करवाना है, they went there, they called, मैडम हमारा कंपनी में क्या क्या प्रोडक्ट है, क्या बताऊं, मैं पूछ सकती हूँ कि भैया आप कहाँ से कॉल कर रही हो, मैम आई एम कॉलिंग फ्रॉम दिल्ली, ठीक है भैया, जो आपने कैटलॉग नहीं देखा, मैम मुझे क्या जरूरत है मिस्टर ऑफ मिलान देखने के लिए, वेरी गुड, जो आपको पैसे चाहिए, हाँ मैम चाहिए, क्यों चाहिए भैया, आपने प्रोडक्ट तो देखा नहीं, जरूरत भी नहीं है तो पैसा का जरूरत क्या है आपको, मैम प्लीज हेल्प करो मुझे कैटलॉग का व्हाट्सएप पे सेंड करो, आराम से आप फोन कट कर दो प्लीज, मेरा सिर मत खाओ, क्योंकि जो भी प्रोडक्ट्स है आई कैन नॉट एक्सप्लेन ऑन द फोन, राइट, उसको पहले प्रोडक्ट के बारे में एक्सप्लेन करो कि क्या प्रोडक्ट है, क्या इंग्रेडिएंट्स है, क्या अलग अलग प्रोडक्ट हमें मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, तो बाहर का प्रोडक्ट्स का हमारा प्रोडक्ट्स का डिफरेंशिएशन क्या है, हाउ मेनी टाइप्स है प्रोडक्ट्स पे, फर्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट वन, व्हाट इज अवर इंडस्ट्री, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ वेस्टीज, वेस्टीज पे क्या हो रहा है, वेस्टीज पे क्या मिल रहा है, वेस्टीज ने कब कॉला था, होम कॉला था, हाउ मेनी इंडस्ट्रीज इज देयर, हाउ मेनी ऑफिसर्स आर वर्किंग ओवर हियर, हाउ मेनी ट्रेनिंग्स इज देयर, जस्ट यू कैन एक्सप्लेन फॉर दिस फर्स्ट। जो आपने ये सारा एक्सप्लेन किया, उसने कहा प्लान के बारे में कोई एक्सप्लेन करने का जरूरत ही नहीं है, जब उसको पता नहीं कि गौतम वाली कौन है, मैडम मुझे दीपक सर तो बहुत अच्छा से पता है, वेरी गुड यार, ही इज ओनली द डायरेक्टर, एमडी कौन है हमारा, गौतम भाई, गौतम भाई पता नहीं है उसको, मैम आई डोंट नो मैम, ऐसे होता है, टेल टू देम वेस्टीज ने कब स्टार्ट हुआ, वेस्टीज का कॉन्सेप्ट क्या है, वेस्टीज पे कैसे कमाएंगे, एवरी पर्सन विल कैच नेगेटिव वेरी फास्ट, पॉजिटिव कोई बंदा एक्सेप्ट ही नहीं करने वाला है, जो हमें समझाएंगे यार प्लीज मेरा बात सुनो, तीन महीने में आपका चेक बढ़ जाएगी, चलो मैम क्या बात कर रही हो, पागल हो गई है, अब तीन महीने में कैसे बिल कर सकती हूँ, यार करो काम तो करो, यस सीरियसली, क्योंकि दिस हैपेंस ऑन कर्नाटका ओनली,
जो लेडीज टीम था मैंने क्रिएट किया, सब लेडीज का एक ही कॉन्सेप्ट है, होम केयर। हाई वेस्ट सेल करो ना, टॉयलेट क्लीन करने के लिए दे लो ना, सोप ले लो ना, टैल्कम पाउडर ले लो, यार सफाई करने का काम है हमारा, जो कुछ भी नहीं है, कोई क्रिएट नहीं कर सकते हमें। व्हाई वी आर थिंकिंग नेगेटिव फॉर आवर सेल्फ? जो मैंने उसको प्रॉमिस किया कि विद इन 4 मंथ्स आपका चेक बढ़ जाएगा, आपका चेक बढ़ा नहीं है तो आई विल रिजाइन माई जॉब। ट्रस्ट करने वाला है कोई? दे आर सेइंग मैम आप जॉब तो रिजाइन मत करो, आई विल ट्रस्ट यू। ट्रस्ट करेंगे। नाउ दे आर वेरी हैप्पी, एक एक महीने उसका चेक पे कम से कम 8,000 to 5,000 रुपीज इंक्रीज हो रहा है बिकॉज ऑफ दे आर अटेंडिंग द ट्रेनिंग्स। करेक्ट, जो टेस्टर्स ने वो लोग को हमें प्रोवाइड करने के लिए भी कोशिश किया है, दे आर गिविंग ए बेटर ट्रेनिंग्स एट द होम मीटिंग्स। जो अभी उसको पता चला कि कैसे प्ले करेंगे, हो गया काम, राइट? ट्रस्ट तो मैं क्रिएट कर चुकी हूँ बट मैं कोई काम नहीं कर रही हूँ उसके लिए, जस्ट आई एम गिविंग ए बेटर इम्प्लीमेंटेशन। समझाने के लिए मुझे 6 मंथ्स टाइम लगा हुआ है, बच्चे सुना नहीं तो क्या करेंगे हमें? हमें बोलेंगे कि होमवर्क करो, होमवर्क करो, होमवर्क करो, तो किया नहीं। नेक्स्ट मम्मी ने क्या काम करेगी? पढ़ेगी एक मार्क, है ना? बट आई कैन नॉट डू लाइक दैट, जस्ट आई एम टेकन 5 मंथ्स ऑफ टाइम अंडरस्टैंड। जो मुझे टाइम मिला है जस्ट आई मीन 6 मंथ्स फ्रॉम द वेस्टेज, जो 4 मंथ्स मेरा टाइम वेस्ट हुआ कि मेंटालिटी क्या है फर्स्ट ऑफ ऑल, जो उसका मेंटालिटी मुझे पता चल गया, आई विल प्ले इट वेरी फास्ट। जो मैं इसे 4 मंथ्स में वेस्ट किया, यार कल्पना वाज वेस्टिंग द टाइम, यार क्या पता चल जाएगी, यस व्हाई नॉट, होता है ना। जो हैदराबाद के मुझे बताया कि मैम मिस्टर ऑफ मिलान का रोल कोई नहीं होता है, क्यों नहीं होता है? हैदराबाद इज नॉट ए डिस्ट्रिक्ट, हैदराबाद इज नॉट ए विलेज, इट्स ए वेरी बिग सिटी, इट्स ए ट्विन सिटी, क्यों नहीं होता है? यस आई विल रोल इट, इट्स ओके, नो प्रॉब्लम। जो डी ग्रोथ बता रहा है उसको हमें ग्रोथ करने के लिए कोशिश करेंगे, राइट? लास्ट मंथ वी हैव डन अप्रोक्सीमेटली 40% हाइक, यस आपका तेलंगाना पे ही है, इतना बड़ा सा ऑलरेडी कर चुका है, करेक्ट? मेरा ट्रेनिंग तो बार बार नहीं हो रहा है, जस्ट आई हैव डन ओनली द वन ट्रेनिंग, आई वॉट अबाउट द चेंज लाइक तेजो स्कीम, यस इट्स वेरी गुड इम्प्लीमेंटेशन। जो लोग आ रहा है उन सबको डेमोस मिल रहा है, कॉन्सेंट्रेट कर रहा है कि क्या लिपस्टिक से क्या फाउंडेशन होता है, वेरी डेप्थ मिल रहा है। नाउ वी कैन स्टार्ट इट ऑन द वर्कशॉप्स। कर्नाटका इज फर्स्ट, तेलंगाना इज ए सेकंड, क्योंकि कर्नाटका पे भी बहुत कम था बट वी आर स्टार्टिंग ओवर दैट। बट कम से कम मेरा ख्याल से अपकमिंग 8 मंथ्स तेलंगाना इन फर्स्ट स्टेज, कर्नाटका विल गो ऑन द सेकंड। आई नो दिस बिकॉज इधर कोई ट्रेनिंग्स नहीं मिला, किसी का सपोर्ट नहीं था, तभी भी वी आर इन सेम पोजिशन ऑलरेडी मेंटेन कर चुका है। नाउ वी आर वर्किंग ऑन द मिस्टर ऑफ मिलान, आराम से विद इन 6 मंथ्स तेलंगाना इज इन फर्स्ट लेवल, कर्नाटका विल कम्स ऑन द सेकेंड लेवल। क्योंकि जो भी कॉलेजेस है, जो भी डिपार्टमेंट्स है, इट्स इक्वल ऑन द कर्नाटका एंड तेलंगाना, है ना? सो वी आर नेक्स्ट कमिंग द पब्लिक स्पीकिंग एंड प्रेजेंटेशन, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट वन। जो होता है कि हमें प्रेजेंटेशन देना चाहिए, प्लीज एक बुक पे एक नोट पैड मेंटेन करो, जो आपने एक्सप्लेन करना चाहिए उसको फर्स्ट ऑफ ऑल पॉइंट्स के बारे में लिख लो, राइट? उधर जाएंगे, मैं आपको थोड़ी एक्सप्लेनेशन करना आई हूँ, मैडम किस बारे में सोचेंगे, क्या एक्सप्लेनेशन करेंगे, होता है ना? बट वी कैनॉट स्पीक कंटिन्यूसली, जो आपने स्पीच दे रहा है बट डोंट ब्रेक ऑन इमिडिएटली, जो आपका स्पीच कंटिन्यूएशन होना चाहिए, एक सेकेंड भी ब्रेक नहीं होना चाहिए, क्योंकि सिर्फ वो एक ब्रेक पे उसका सारा माइंडसेट चेंज हो जाने वाला है, दैट इज ट्रूथ, यस। कंटिन्यूएशन होना चाहिए, जो स्पीच का पावर होता है पिच ऑफ योर वॉइस, आप कितना पिच से बात करेगी इट डिपेंड्स ऑन योर वॉइस, राइट? नेक्स्ट वन इज स्पीक विथ पावर फर्स्ट, करेक्ट? स्पीक विथ पावर,
Next one is overcome stages 5 and develop your natural speaking style. This is second category. जो some people will बहुत ही develop हुआ है but speeches देने के लिए डर लग रहा है because of मैम मुझे इंग्लिश पता नहीं है, मैम मुझे कन्नड़ा पता नहीं, मैम मुझे तेलुगु पता नहीं. यार आपको कोई रूल नहीं रख रहा है कि आपने हिंदी पे बात करो ना इंग्लिश पे बात करो ना तेलुगु पे बात करो. वॉट एवर यूर लैंग्वेज प्लीज स्पीक इट ऑन द सेम लैंग्वेज ओनली एंड द सेम वे. यस, जो आपका स्टाइल है यू कैन स्पीक इट आउट सेम ओनली, क्योंकि वी आर नॉट एक्टर्स, वी आर नॉट एंकर्स. दिस इज योर ओरिजिनल लाइफ, एक कल्पना का ओरिजिनल वॉइस है. यस, आई एम नॉट क्रिएटिंग एनीथिंग इन माय वॉइस. जो व्हेन आई एम इन होम द स्पीच विल कम शुड बी द सेम, माय वॉइस विल कम द सेम. माय हस्बैंड बताएगी कि क्यों चिल्ला रहा है. ओह, मैं चिल्ला रही हूँ आपको, ठीक है भाई, ओके फाइन, नो प्रॉब्लम, बट मेरा वॉइस ऐसा ही है, मैं इसको कंट्रोल नहीं कर सकती हूँ क्योंकि इट्स माई पावर, राइट. सो नेचुरल స్పీకింగ్ స్టైల్ హోతాయి. ఇక్కడ మనం చేసే పొరపాటు ఏంటి అని అంటే ఏదో ఒక లీడర్ ని మోటివేషన్ గా తీసుకుంటారు, ఆ లీడర్ ఎలా ట్రైనింగ్ ఇచ్చిందో మనం అలానే ట్రైనింగ్ ఇవ్వాలి అనుకుంటాం, పడిపోతాం. ఎందుకనేసి వాళ్ళ పవర్ అలా ఉంది, మీ పవర్ ఎంత ఉందో మీకు కూడా తెలియదు, కరెక్ట్. అందుకే మీ వే ఏదైతే ఉంటుందో దయచేసి మీరు దాన్ని మాత్రమే టూ ఫ్రాంక్ గా యూజ్ చేసేయండి. అర్థం అయ్యే వాళ్ళకి అర్థం అవుతుంది, అర్థం కాని వాళ్ళకి అర్థం కాదు. దీపక్ సార్ అన్ని స్టేట్స్ కి వెళ్ళి స్పీచ్ ఇస్తారు. దీపక్ సార్ ని హర్రేక్ స్టేట్స్ పే స్పీచ్ దేరా హై. ఏసే బాత్ హై కి కర్ణాటక పే కోయి కోయి హిందీ పతా నహీ ఇత్నా జ్యాదా. దే డోంట్ నో ద హిందీ ఫస్ట్ ఆఫ్ ఆల్, దే కెన్ నాట్ అండర్స్టాండ్, కరెక్ట్. బట్ దే ఆర్ రియలైజింగ్ ద వర్డ్స్. జో వర్డ్స్ ఆ రహా హై ఉస్కో పీపుల్స్ ని క్యాచ్ కర్ రహా హై, ఉస్కో హమే యూజ్ కరేంగే, దట్స్ ఇట్. So next one is we create leaders who can management, not managers who cannot lead, correct. We are creating a leaders, hame leaders ko create karenge, not managers. Manager ka kaam kya hota hai, dekh rakh khali. What is a leader work, what is a manager work? वो बंदा ऑफिस पे एक चेयर पे बैठेंगे, अच्छे से एसी डालेंगे, जो काम है वो करेंगे. बट व्हाट लीडर वाज डूइंग ओवर देयर, सबको क्रिएटिव कर रहा है लीडर ने, नॉट फॉर द मैनेजर, करेक्ट. जो हमें इसको प्रोसेसिंग करना पड़ेगा, जो लीडर को रेडी करो, नॉट फॉर द मैनेजर. उसको एक ही काम पे बिटाओ मत कि आप हेल्थ सप्लीमेंट्स ही सेल करो. वो किसका काम होता है, डॉक्टर मैनेजर का काम होता है, करेक्ट. वो बंदा तो वो टारगेट दिया होगा इसलिए वो कॉन्सेंट्रेशन उसके ऊपर ही रखेगा. बट लीडर का काम कैसे होता है, he will concentrate each and every product, each and every concept, right. So next we are coming the मेकअप डेमो फर्स्ट चाहिए ना स्किन फॉर्मूला होने के बाद चाहिए. मैडम स्किन फॉर्मूला में बता दीजिए, पहले स्किन फॉर्मूला नहीं, हाँ बात पे डेमो चाहिए, बाप जाना नहीं सुनने के बाद बाप जाना नहीं, ठीक है. पहले मेकअप, पहले मेकअप, हाँ ये तो सही बात है, पहले मेकअप देंगे तो ऐसे फैन के लिए रुकेंगे आप. आई गॉट द पॉइंट. गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आपने इस वीडियो को पूरा देखा इसका मतलब है आप भी अपनी ज़िंदगी में काफ़ी परिवर्तन और बदलाव लाना चाहते हो दोस्तों. अपने बिजनेस में इम्प्रूवमेंट लेकर आना है तो हर तरह का नॉलेज आपको लेना पड़ेगा दोस्तों. बड़े शिखर पर पहुंचने के लिए ये चैनल की संगत में आपको रहना अनिवार्य है दोस्तों. तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों. आपकी सफलता निश्चित है दोस्तों. ओके, चलो विश यू वेल्थ.